कि अपने एटीट्यूड को जेब में रख ले, हम घायल शेर से भी ज्यादा खतरनाक हैं। कि अपने एटीट्यूड को जेब में रख ले, हम घायल शेर से भी ज्यादा खतरनाक हैं। और हमसे भिड़ने की मत सोचना, क्योंकि तुम हमारे बच्चे और हम तुम्हारे बाप हैं। और इक्का चलता है अपना, बादशाह किस्मत में होगा तो आएगा। कि इक्का चलता है अपना, बादशाह किस्मत में होगा तो आएगा। तू अपनी औकात मत भूल बेटा, वरना घर से उठा लिया जाएगा।